कहते हैं हड़तालों में सबका बुरा होता है, मगर हमारा भला होने वाला था। को हालात खराब हो गए शकील भाई। Hello, this is Fahad Mustafa and you're watching me on Movie Shoovi. I think it's about time that people go and watch the film because we've been talking about it for so long now. And it is one of the most much awaited films in Pakistan. And the best thing about the movie is, as I've always said, it's an entertainer. It is something that you don't normally get in Pakistan, not in Pakistani cinema at least. You get films which are made on jihad, you get films which are made on patriotism of Pakistan, which of course is there, no denial. But we need entertainers. We need entertainers like Namaloom Afraad and the other films which are, mashallah, coming this year. So I really wish them all the best and I hope this entertainer will entertain a lot of people in Pakistan, not only in Pakistan but everywhere. I think I did not decide. I think the makers decided. And it's fate, to be very honest. I think in Pakistan you can't choose films because there are it's very rare that anybody comes up to you with a script which is so brilliant when it comes to films. I met Jami also for more. I met Azan for O2-1, Delta Echo Foxtrot, Dr. Hassan Wakar. But you know, to be very honest, I was never interested in these kinds of films because I always wanted to do film which I felt like doing, which at least was something which will make people cheer up a bit. Because you know, it's about time that you do stuff that you like now. Ab aap ye nahi kar sakte ki you just go out and make a movie just for the sake of Pakistani cinema revival. Aap ye nara lagayein ki ji, aur beg karein is baat pe ki do come watch a film because it's a Pakistani film. I've never said that and I'll never say that. I want to tell people straightforwardly that at least come and watch this film because it's a good film. It's not just a Pakistani film and it has everything to compete internationally. To koi wo baat nahi hai ki ji koi aap se ye kaha ja raha hai ki kyunki Pakistani film bani hai to aapko dekhni chahiye. Aapko sirf tab dekhni chahiye kyunki ye ek achhi film hai. So come and do watch it and then you evaluate yourself. I think it is a character which has the most importance in the film and it is a person who conspires the entire conspiracy in the film. It's a con based film basically and I am the person behind everything and the people who are working with me like Sheikh Saab, like Mohsen Abbas, both are such great talents. Of course, Sheikh Saab ke baare mein aap kya bol sakte hain? He's been always there. He's a wonderful phenomena to work with. And Mohsen, on the other hand, he is so brilliant, you know, because he's a new guy, ready to learn. Aur maza isliye bhi aaya because we had a very good chemistry. We simply, I think, right away we hit off. So I really believe that all three of us together will make a difference in the film and every character is important. It's not that it's just me who's important in the film. Sheikh Saab is equally important. Mohsen is equally important. So it's everybody's film. But yes, every character has its own shades and my character has a lot of shades. It's a typical Karachiite character and everybody who has lived in Karachi ever or who's been to Karachi will easily relate to this character and will inshallah love the character. The picturization, the performances, the script, I think it's a fresh story and the combinations are really fresh and aisa koi naam nahi hai jo ke aapko regularly filmon mein nazar aate hain. Sheikh Saab ki agar hum baat karte hain to Sheikh Saab is now basically a television ki commodity hai because hamare saath saalon se kaam karte hain, not that ki maine unke saath kabhi pehle kaam kiya. So the point is ki it's something jisme sab log naye hain. उर्वा ने पहले कभी शायद टेलीविजन नहीं की, सॉरी फिल्म्स नहीं की, मैंने कभी फिल्म्स नहीं की, नबील ने पहले कभी फिल्म नहीं बनाई. तो आई थिंक हर किसी का एक नया एक्सपीरियंस है और क्योंकि ये फ्रेश लुक आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रही है एंड एवरीबडी कैन इमेजिन कि हाउ ब्यूटिफुल द फिल्म लुक्स एंड द सॉन्ग्स लुक और हर चीज़ अगर आपको देखें तो मुझे ऐसा लगता है कभी कभी जैसे कोई पेंट किया गया और पाकिस्तानी सिनेमा लगता ही नहीं है वो कि पाकिस्तानी फिल्म बनाई गई है. क्योंकि एक दो जो अच्छी फिल्म आई हैं दे आर वेरी डार्क और बड़ा
एक अलग सा उनका इमेज है. सो दिस इज़ वन थिंग जो कि थोड़ा सा लाइटन अप करेगी, ब्राइटन अप करेगी हमारी इंडस्ट्री को और हमारे काम को. सो आई थिंक एवरीबडी शुड लुक फॉरवर्ड टू इट. No, he's a brilliant director, yaar. I mean, you know, the first time he came up to me, I've always said that, and he narrated this story to me, and I told him, yeah, will you be able to make this film? You know, because बहुत सारे लोग आते हैं with different scripts और बोलते हैं कि हाँ जी बना तो लेंगे. तो he said one thing to me, यार मैं उससे अच्छी बनाऊँगा. The way he said it, I felt it. You know, मुझे समझ आ गई थी कि this guy, you know, he's really committed. और इसको ये पता है कि कम time में, कम resources में आप कैसे काम कर सकते हैं. बट ट्रस्ट मी, जब रिसोर्सेज की शुरुआत हुई थी तो ऐसा लगा था कि शायद हम बहुत कोई कम बजट की फिल्म बना रहे हैं. बट द कॉन्फिडेंस डेवलप्ड नबील के ऊपर भी, आई थिंक प्रोड्यूसर्स का, एक्टर्स के ऊपर भी, प्रोड्यूसर्स का, बिकॉज डिस्ट्रीब्यूटर्स भागना शुरू हो गए आपके पीछे, चैनल्स भागना शुरू हो गए आपके पीछे. आई स्टिल रिमेंबर जो चैनल्स वाले, बिकॉज आई बिन वर्किंग विद एवरी चैनल, सो मेरे पीछे पड़े रहते थे कि यार आप किसी तरह हमें दिलवा दो, आप हमें दिलवा दो. तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि किस तरह से लोग एक फिल्म के पीछे भाग रहे थे. और फाइनली अब जो कुछ भी, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर्स उसके साथ हैं, दे आर द लकी वंस आई बिलीव. तो आई थिंक नबील का बहुत बड़ा क्रेडिट है. यंग आदमी है, नथिंग टू लूज़ आई बिलीव, अभी स्टेक्स पे कुछ नहीं लगा हुआ. तो ऐसे ही लोग फिल्म्स बना भी सकते हैं और बनाएंगे भी आगे. आई विश हिम ऑल द बेस्ट, ब्रिलियंट प्रॉस्पेक्ट. It was wonderful, yaar, because me and Urva, we've never worked together. Recent times, I've done less television. मैं focus करता हूँ ज़्यादा अपनी productions पे, और कभी कोई इक्का दुक्का अगर मैंने serial कर लिया तो कर लिया. तो normally उनके साथ कभी interaction मेरा हुआ नहीं था इससे पहले. But she's very committed, very talented, very experienced. I think experienced why? Because मैंने 2 साल से काम नहीं किया, but 2-1 साल में ये पूरी lot ने इतना काम किया है कि शायद मैंने अपने पूरे करियर में इतना काम नहीं किया जितना इन लोगों ने काम किया. सो दे वेरी एक्सपीरियंस, वेरी प्रोफेशनल पीपल. एंड उर्वा इज़ ऑफकोर्स, शी इज़ वेरी ब्यूटीफुल, शी इज़ वेरी टैलेंटेड माशाल्लाह. और द केमिस्ट्री ऑन स्क्रीन, एज यू कैन सी, इट्स ब्रिलियंट. इट्स नॉट अ चीप रोमांस जो कि हमारा आपको स्क्रीन पर नजर आएगा. इट्स अ वेरी वेरी सिंपल, वेरी इनोसेंट काइंड ऑफ रोमांस. इट हैज़ अ वेरी क्यूट फील टू इट. सो आई बिलीव के पाकिस्तान में आप इस तरह की चीज़ अगर कर जाते हैं तो बहुत मज़ेदार लगती है. बिकॉज मैंने नॉर्मली बड़ी गुज्जर फिल्मों के रोमांस देखे हैं हमारे पाकिस्तानी. सो अनलाइक दैट, आपको बहुत सरप्राइजिंगली मज़ा आएगा आपको. सो आई रियली होप कि अच्छा जाए. बिकॉज आई बिन प्रेजिंग देयर, सो आई थिंक दे आर बाउंड टू डू दैट. बट द पॉइंट इज दैट एवरीबडी हैज़ प्लेड अ वंडरफुल कैरेक्टर, टू बी वेरी ऑनेस्ट. आई थिंक शेख साहब इज डन सो मच वर्क, बट टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे लगता है कि दिस रोल इज़ गोइंग टू बी वन ऑफ द बेस्ट रोल्स ऑफ हिज लाइफ. उनके रोल्स आज तक लोगों को जो याद हैं वो पुराने कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा याद हैं, लेकिन दिस इज़ समथिंग जो कि हमारी जनरेशन के लोगों को याद रहेगा. रिसेंट टाइम्स में उन्होंने कोई इतना इम्पैक्टफुल कैरेक्टर नहीं किया, और वो ख़ुद भी ये बात मानते हैं. जब पहली दफ़ा उन्होंने शुरू किया था करना हमारे सामने वो कैरेक्टर, तो बड़ा मज़ा आ रहा था. सो मोहसिन ऑन दी अदर हैंड हैज़ प्लेड एन इक्वली वंडरफुल कैरेक्टर, ग्रेट टैलेंट माशाल्लाह. उसने गाना भी इस फिल्म में गाया है. आई विश हिम ऑल द लक, ऑल द बेस्ट, और आई होप के वो भी बहुत ज़्यादा कामयाब जाए. मी ऑन द अदर हैंड, मुझे वो प्रेज़ कर रहे हैं. यू नो आई एम अ वेरी, आई डोंट नो, मुझे हमेशा बड़ा ही समझा जाता था सेट्स पे भी. आई डोंट नो व्हाई, मुझसे पूछा जाता था कि क्या करें क्या ना करें. आई रियली डोंट नो व्हाई ऐसा क्यों करते थे वो. बट मेरी बहुत सारी बातें सुनी गई हैं फिल्म में, मुझसे बहुत ज़्यादा ओपिनियंस लिए गए हैं जो कि मोहसिन भी लेता था, नबील भी लेता था. तो आई रियली होप कि वो बेचारे मुझे अगर कुछ समझते हैं तो उनकी बहुत नवाजिश है. बट दे आर इक्वली टैलेंटेड पीपल यार. आई डोंट थिंक कि उनको कोई गाइडेंस की ज़रूरत है. इट वॉज वंडरफुल यार, आई मिस दोज डेज. बिकॉज आई वॉज शूटिंग माहे मीर उससे पहले, दैट इज़ अनदर फिल्म दैट आई शॉट. उसके फ़ौरन बाद हमने नामालूम अफराद शूट की. सो माहे मीर वॉज टोटली डिफरेंट. नामालूम अफराद वॉज लाइक आप सेट पर जाओ एंड यू जस्ट इन्जॉय योर सेल्फ, यू जस्ट हैव फन, गो मैड. इट वॉज द काइंड ऑफ कॉमेडी जो कि नबील ने लिखी थी, जिसमें आपको मजीद एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं थी. यू जस्ट हैव टू गो आउट एंड यू नो इन्जॉय इट, इन्जॉय द लाइन्स, और आपको मज़ा आना शुरू हो जाता था. तो ऐसा हमने एक एक्सपीरियंस किया उस सेट पे कि एवरीबडी वाज हैविंग फन. बड़ी मुश्किल मुश्किल जगहों पे हमने शूट किया, बट पता नहीं लगा वो मुश्किल मुश्किल शूट्स, बिकॉज एवरीबडी ऑन द सेट वाज वेरी पॉजिटिव. सबका एटीट्यूड टुवर्ड्स वर्क वाज वेरी पॉजिटिव. सो आई थिंक एक्सपीरियंस अभी तक का, मैंने 2 फिल्म्स की हैं,
दोनों बहुत कमाल के एक्सपीरियंस रहे मेरे, इट वाज द बेस्ट. Each and every scene, yaar, I've shot so many scenes in the film, और हर सीन का एक अपना ट्विस्ट है, एक अपना चार्म है. एंड द स्क्रिप्ट की जब हम बात करें, जब आप सीन्स की बात करते हैं, ऑफ कोर्स स्क्रिप्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आई टेल यू, एक एक सीन वो फिल्म को प्रोग्रेस की तरफ लेकर जाता है. और इतनी मज़ेदार कॉमेडी है कि हमें कुछ एग्जैजरेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, हमें कुछ जिसे आप कहें कि इम्प्रोवाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी. वट एवर वॉज रिटन वो एज इट इज़ हमने बोला है, और उतना ही मज़ा आया जितना कि उसको पढ़ के मज़ा आया. सो आई रियली होप कि आपको देख के भी उतना ही मज़ा आया. आई थिंक टुडे पाकिस्तानी मूवीज़ हैव चेंज्ड यार, द फिनोमेना हैज़ बीन चेंज्ड एंड द एंटायर रेवोल्यूशनरी प्रोसेस इज़ गोइंग ऑन. आई बिलीव पीपल लाइक अजान, पीपल लाइक हमजा, पीपल लाइक उमेर जसवाल, आई मीन दीज गाइज, इवन बिलाल फॉर दैट मैटर, माशाल्लाह, दीज आर द गाइज विल एक्चुअली टेक दिस इंडस्ट्री टू अ नेक्स्ट लेवल. और जहाँ तक पुराने लोग हैं, नथिंग टेकिंग अवे फ्रॉम दैट, बट मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग ही इस इंडस्ट्री को आगे ले जा सकते हैं. अब आगे देखते हैं कि ऑडियंस उसको किस तरह से रिसीव करती है. एंड आई रियली होप, आई रियली विश के हम सब इसी इंडस्ट्री में रहते हुए फिल्म इंडस्ट्री को इतना ग्रो कर दें कि किसी को भी ज़रूरत ना पड़े किसी दूसरे मुल्क जाने की या फिर किसी इस तरह की चीज़ की. I'm nervous, I'm excited, I'm happy, I'm sad, I don't know, there are a lot of things going on right now in my mind. कभी कभी मैं रात को उठ के बैठ जाता हूँ कि पता नहीं क्या होगा, ईद पे लोग जाएंगे नहीं जाएंगे. फिर मैं बाहर निकलता हूँ बिकॉज बहुत इंटरेक्शन मेरा लोगों के साथ होता है, और उन सबको पता है फिल्म के लिए, वो मुझे कहते हैं हम जाना चाहते हैं देखने के लिए, तो वो एक अलग आपको एक्साइटमेंट नज़र आती है. तो इट्स अ यू नो वेरी कन्फ्यूजिंग काइंड ऑफ सिचुएशन राइट नाउ फॉर मी, बिकॉज ड्रामाज आप करें ना करें, करते हैं तो ज़बरदस्ती उनके घरों में चल रहे होते हैं, वो उनके पास कोई चॉइस नहीं होती. But this time around, it's their choice, you know, whether they'll go to the cinema hall, whether they'll watch our film, or agar dekh bhi lenge to unko achhi lagegi ya nahi lagegi. So I think there are a lot of question marks. I really hope ki unke answers jo hain positive mile hame, aur ummeed bahut hai mujhe, aur logon ko bhi bahut ummeed hai. I hope ki unki ummeedon par pani nahi phirega. I love you all, and do watch Pakistani films, of course, because they are well-made films now. Not only Namaloom Afraad, but O2 One also.